Today we are going to discuss chapter number 2, class 9, Is Matter Around Us Pure? So this chapter is a part of PT 1 that we are going to discuss today. So we shall start now. First of all, let us discuss about that classification of matter. On the basis of physical state, matter is classified into three main types. These are solids, liquids, and gaseous. On the basis of chemical composition, matter is classified into two main types. These are substances and mixtures. समझे? Means physical state के base पर हम matter को जो है three states में divide करते हैं, solids, liquids, and gaseous. And chemical composition के base पर हम matter को दो type से divide करते हैं. एक होते हैं substances, दूसरे होते हैं mixtures. Pure substances are the two types. Pure substances जो होते हैं वो two types के होते हैं, ठीक है? These are elements and compounds. Okay, ये these है यहाँ पे. These are elements. So elements and compounds are the pure substances. Mixtures are of two types. और mixture की जब बात करें ये pure substance के अंदर नहीं आएगा. ये pure में नहीं आते हैं. इनको बोलते हैं हम compounds के या mixtures में बोलते हैं इनको. ये टू टाइप्स ऑफ मिक्सचर कौन से होंगे? एक तो होंगे होमोजेनस मिक्सचर्स एंड द सेकंड वन विल बी हेट्रोजेनस मिक्सचर. सो मैटर कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, द प्योर सब्सटेंसेस एंड द मिक्सचर्स. प्योर सब्सटेंस आर फर्दर डिवाइडेड इनटू एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स एंड मिक्सचर आर फर्दर डिवाइडेड इनटू होमोजेनस मिक्सचर्स एंड द हेट्रोजेनस मिक्सचर. चल नेक्स्ट. First of all, we will discuss about the pure substances and mixtures. Pure substance is a substance which consists of a single type of substances, or we can say it same type of single type but same type of substances or same type of particles से बने हुए जो substances हैं, those are called pure substances like the elements and the compounds. For example, iron, that is an element, copper, hydrogen, oxygen. Water is a compound, sugar is compound, and common salt also a compound. Now it comes mixture. Mixture is a substance which consists of two or more pure substances like this. Seawater is a mixture. Minerals are mixtures. Soil is also an example of mixture. Air, sand and salt, then sugar in water, salt in water. These all are categorized under mixture. Now some mixture और compound में difference क्या होगा? So यहाँ समझने की बात यह है, compounds जो भी होंगे उनका जो composition है उनका एक proper ratio होता है. For example, अगर हम water को लेते हैं, water is consist of two H2 molecules and one oxygen molecule. But as a mixture we cannot define that how much sugar is dissolved in water. So water में हम कितना भी dissolve करें sugar, उसका कोई fix amount नहीं होता, उसका कोई fix ratio नहीं होता. That is why it is called mixture. We cannot say it's a pure substance. चलिए, तो difference देखते हैं. Differences between pure substance and mixtures. First of all, in the left side we have written the pure substance, and in the right side we have written the mixtures. Pure substance consists of a single type of substance. ये same चीज repeat कर रहे हैं हम. एक बार फिर से आप इसको tableize कर रहे हैं. Table के रूप में भी ज़्यादा अच्छे से याद हो जाएगा. मिक्सचर कंसिस्ट ऑफ टू और मोर प्योर सब्सटेंस. मिक्सचर में दो और दो से ज्यादा प्योर सब्सटेंस कंसिस्ट रहते हैं, मतलब मिक्स रहते हैं. इन प्योर सब्सटेंस कैन नॉट बी सेपरेटेड इनटू अदर सब्सटेंसेस बाय फिजिकल मेथड. फिजिकल मेथड से हम प्योर सब्सटेंस के जो पार्ट्स हैं, जो उसके पार्टिकल्स हैं या सब्सटेंसेस हैं, उनको सेपरेट नहीं कर सकते. बट मिक्सचर के जो कंपोनेंट्स हैं उनको हम फिजिकल मेथड से सेपरेट कर सकते हैं. थर्ड वन, प्योर सब्सटेंस हैज इट्स ऑन डेफिनेट प्रॉपर्टीज. प्योर सब्सटेंस जो होते हैं उनकी खुद की प्रॉपर्टीज होती हैं. मिक्सचर शोज द प्रॉपर्टीज ऑफ इट्स कंपोनेंट्स. और मिक्सचर जो होता है उसकी प्रॉपर्टी खुद की कोई प्रॉपर्टी नहीं होती है, वो उसके जो कंपोनेंट्स की जो प्रॉपर्टी होगी उसी के बेस पर एक मिक्सचर की प्रॉपर्टीज डिसाइड होती हैं. फॉर एग्जाम्पल, इफ वी आर मेकिंग लेमन जूस, सो इट डिपेंड्स ऑन द अमाउंट ऑफ लेमन, ऑन द अमाउंट ऑफ शुगर और अमाउंट ऑफ द वाटर, हाउ द टेस्ट विल बी. ओके, सो मिक्सचर शोज द प्रॉपर्टी ऑफ ऑल द कंपोनेंट्स टुगेदर. फॉर एग्जाम्पल, यहां हम देख लेते हैं एलिमेंट्स को. एलिमेंट्स जो होते हैं आपके, जैसे सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम है, कैल्शियम है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, हीलियम है, लिथियम, बेरिलियम, ये सभी सिंगल टाइप ऑफ पार्टिकल से बने हुए हैं. दैट इज वाई इट इज कॉल्ड
एलिमेंट्स, क्या कह रहे हैं इनको हम, एलिमेंट्स कहेंगे, गॉट इट। बट कंपाउंड में क्या होगा, एक प्रोपोर्शन में, जैसे कि H2O जो बना है, H2O में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक प्रॉपर प्रोपोर्शन में ऐड हो रहे हैं, जॉइंट हो रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे जो सब्सटेंस बनते हैं उनको हम बोलते हैं कंपाउंड्स। नेक्स्ट एलिमेंट्स, एलिमेंट्स इज ए सब्सटेंस विच इज मेड अप ऑफ ओनली वन काइंड ऑफ एटम, गॉट इट। एलिमेंट जो है एक सिंगल टाइप ऑफ एटम से बने हुए सब्सटेंसेस होते हैं। नेक्स्ट एलिमेंट इज अ बेसिक फॉर्म ऑफ मैटर, मैटर की बेसिक फॉर्म क्या होती है, मैटर की बेसिक फॉर्म होती है एलिमेंट्स, विच कैन नॉट बी ब्रोकन डाउन, इसको ब्रेक डाउन नहीं किया सकता, तोड़ा नहीं जा सकता, इनटू सिंपलर सब्सटेंसेस बाय केमिकल रिएक्शन। अगर केमिकल रिएक्शन भी हम यूज करें तो भी एलिमेंट्स को फर्दर स्मॉलर और सिंपलर सब्सटेंसेस में डिवाइड नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट वी आर कमिंग टू द पार्ट ऑफ टाइप ऑफ मिक्सर्स, ठीक है। सो टाइप ऑफ मिक्सर में, मिक्सर आर ऑफ टू टाइप्स, दो टाइप के मिक्सर होते हैं, फर्स्ट वन द होमोजीनस एंड द सेकंड वन इज हेट्रोजीनस मिक्सचर। होमोजीनस एंड हेट्रोजीनस मिक्सचर को हम यहाँ डिटेल में पढ़ेंगे। होमोजीनस मिक्सचर इज ए मिक्सचर विच हैज ए यूनिफॉर्म कंपोजिशन, मीन्स जो कंपोनेंट्स हैं वो टुगेदर एक दूसरे में मिंगल हो जाते हैं और सेपरेटली उनका कोई अस्तित्व दिखाई बाहर से नहीं देता है, वो विजिबल नहीं होते हैं कि दो अलग अलग चीजें दिखाई दे रही हैं। लेकिन होमोजेनस मिक्सर में सभी चीजें क्या हो जाती हैं, एक यूनिवर्सल इफेक्ट शो करती हैं। जैसे द पार्टिकल्स ऑफ मिक्सचर आर नॉट विजिबल, फर्स्ट थिंग जो मिक्सर के जो पार्टिकल्स हैं दोज आर नॉट विजिबल बाई द नेक्ड आईज, हम नंगी आंखों से या बिना किसी एपरेटस के, कोई इंस्ट्रूमेंट यूज ना करें जैसे कि माइक्रोस्कोप और समथिंग एल्स, तो तब तक हम इन पार्टिकल्स को देख नहीं सकते। द पार्टिकल्स कैन नॉट बी सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन, और जो मिक्सर के जो हेट्रोजीनस मिक्सर के जो पार्टिकल्स हैं उन्हें फिल्ट्रेशन के थ्रू सेपरेट नहीं किया जा सकता, फॉर एग्जांपल वाटर एंड शुगर सॉल्यूशन और वाटर एंड सॉल्ट सॉल्यूशन लाइक दिस। द मिक्सचर इज स्टेबल, और जो मिक्सर होमोजेनस मिक्सर होता है दैट इज स्टेबल, मींस उसके जो पार्टिकल्स हैं जो उसमें डिसॉल्व हो रखे हैं आफ्टर सम टाइम दे आर नॉट गोइंग टू बी सेटल डाउन, ठीक है। और नेक्स्ट है द पाथ ऑफ ए बीम ऑफ लाइट इज नॉट विजिबल इन द मिक्सचर, और अगर हम कोई लाइट इस पे पास थ्रू करें, इस मिक्सर में से लाइट बीम पास करवाएं, तो उसका पाथ जो है वो विजिबल नहीं होगा, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल्स, मिक्सर ऑफ शुगर इन वाटर, मिक्सचर ऑफ सॉल्ट इन वाटर, मिक्सचर ऑफ कॉपर सल्फेट इन वाटर लाइक दिस एंड मेनी मोर एग्जाम्पल्स मे बी देयर। नाउ वी आर कमिंग टू द हेट्रोजीनस मिक्सचर्स, हेट्रोजीनस मिक्सर इज ए मिक्सर विच हैज ए नॉन यूनिफॉर्म कंपोजिशन, नॉन यूनिफॉर्म मीन्स उसके जो पार्टिकल्स हैं वो सेपरेट सेपरेट हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, उसका एक यूनिफॉर्म कंपोजिशन नहीं होता है। सो इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स समझिए अच्छे से, द पार्टिकल्स आर विजिबल बाय द नेक्ड आईज, जो पार्टिकल्स हैं हेट्रोजीनस मिक्सचर के जो पार्टिकल्स हैं वो नेक्ड आई से विजिबल हैं, वी कैन सी देम बाय नेक्ड आईज। द पार्टिकल्स कैन बी सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन, और जो हेट्रोजीनस मिक्सचर के जो पार्टिकल्स हैं उन्हें सो द पार्टिकल्स कैन बी सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन, हेट्रोजीनस मिक्सचर के जो पार्टिकल्स हैं उनको हेट्रोजीनस मिक्सर के सॉरी उनको फिल्ट्रेशन के थ्रू हम सेपरेट कर सकते हैं। द मिक्सचर इज अनस्टेबल, सेकंड ये थर्ड थिंग है जो यहाँ पर थी, मिक्सचर जो है वो स्टेबल था, लेकिन यहाँ पर हेट्रोजीनस मिक्सर में जो मिक्सचर होता है वो अनस्टेबल होता है। इट मीन्स अगर हम कुछ समय के लिए ऐसे मिक्सर को सेटल डाउन होने के लिए बिना टच किए, बिना उसको मूव करें रख देंगे, तो उसके जो पार्टिकल्स जो होते हैं वो उसके बॉटम में सेटल डाउन हो जाते हैं। नेक्स्ट थिंग इज द पाथ ऑफ ए बीम ऑफ लाइट इज विजिबल इन द मिक्सचर, और ये भी है कि यहाँ जो पाथ ऑफ बीम जो था, लाइट का बीम जो है वो यहाँ पर विजिबल नहीं था, लेकिन यहाँ हेट्रोजीनस मिक्सचर में पाथ ऑफ बीम जो है वो विजिबल होगा। फॉर एग्जांपल मिक्सचर ऑफ सॉल्ट एंड सैंड, सॉल्ट और सैंड का जो मिक्सचर है दोनों से हम इनको फिजिकल मेथड से भी क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। जैसे वाटर में डिजोल्व करें तो क्या होगा, सॉल्ट जो है वाटर में अच्छे से डिजोल्व हो जाएगा, लेकिन सैंड जो है वो नीचे बैठ जाएगी, उसको डिकेंटेशन और फिल्ट्रेशन के थ्रू हम उसको सेपरेट कर सकते हैं। मिक्सचर ऑफ सल्फर एंड आयरन फिलिंग्स, सल्फर और आयरन फिलिंग्स को हम मैग्नेट के थ्रू भी सेपरेट कर सकते हैं। मिक्सचर ऑफ ऑयल एंड वाटर, ऑयल और वाटर की डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स बन जाती हैं, अपर लेयर को रिमूव करके हम लोअर लेयर को गेन कर सकते हैं। सो इस टाइप से हम फिजिकल मेथड से भी हेट्रोजीनस मिक्सचर के जो कंपोनेंट्स हैं उनको सेपरेट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वी आर कमिंग टू द टाइप ऑफ सॉल्यूशंस, अगेन ट्रू सॉल्यूशंस। व्हाट आर द ट्रू सॉल्यूशंस,
एक्टिव सॉल्यूशन इज ए होमोजेनस मिक्सचर. फर्स्ट थिंग कैसे होते हैं, होमोजेनस मीन्स यूनिफॉर्म उनका क्या होता है, कंपोजिशन होता है ऑफ टू और मोर देन टू सब्सटेंसेस. ट्रू सॉल्यूशन कैसे होंगे, होमोजेनस मिक्सचर ऐसे जो दो या दो से अधिक सब्सटेंसेस से मिक्सचर से बनते हैं उनको ट्रू सॉल्यूशंस कहेंगे. ए सॉल्यूशन हैज ए सॉल्वेंट एंड ए सॉल्यूट. सॉल्यूशन में क्या क्या होते हैं, सॉल्वेंट होता है, एक होता है सॉल्यूट होता है. एज इट्स कंपोनेंट्स, इसके जो कंपोनेंट में क्या क्या होते हैं, सॉल्यूट और सॉल्वेंट. द कंपोनेंट इन द लार्जर अमाउंट इज द सॉल्वेंट एंड द कंपोनेंट इन द लेजर अमाउंट इज कॉल्ड सॉल्यूट. और इसको आप अगर एक ट्रिक के थ्रू याद करना चाहें तो एक वेरी इजी है, आप काउंट कीजिए नंबर ऑफ लेटर्स इन सॉल्वेंट आर मोर देन द नंबर ऑफ लेटर्स इन सॉल्यूट. सो जिसमें ज्यादा लेटर हैं वो ज्यादा क्वांटिटी में होगा और अमाउंट में होगा, जिसमें लेटर कम है वो अमाउंट उसकी कम रहेगी. और इसके बेस पर हम इसको लाइफ टाइम के लिए याद कर सकते हैं, अदरवाइज हम कई बार क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं विच वन इज सॉल्यूट और विच वन इज सॉल्वेंट. फॉर एग्जाम्पल सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट एंड वाटर, सॉल्यूशन ऑफ सुगर इन वाटर, आयोडीन इन वाटर दैट इज कॉल्ड टिंचर आयोडीन एंड सोडा वाटर. दीज ऑल आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ ट्रू सॉल्यूशन. नाउ व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रू सॉल्यूशन, लेट अस सी. ट्रू सॉल्यूशन इज ए होमोजेनस मिक्सचर. फर्स्ट थिंग ये होमोजेनस मिक्सचर होता है. द पार्टिकल्स आर कैन नॉट बी सीन बाय द नेक्ड आईज, इनके जो पार्टिकल्स हैं वो नेक्ड आईज से दिखाई नहीं दे सकते. द सॉल्यूट Particles cannot be separated by filtration very easy. The solute particles do not settle down and the solution is stable. Already we have discussed. The particles do not scatter a beam of light passing through it and the path of light is not visible. ये किसकी बात कर रहे हैं हम, homogeneous mixture की भी वही बातें थी. तो हम ये कह सकते हैं कि all the homogeneous mixtures are called true solutions. ठीक है, next. अब हम बात करते हैं colloidal solution. कोलोइडल सॉल्यूशन क्या होते हैं, ए कोलोइडल सॉल्यूशन इज ए हेटरोजेनस मिक्सचर. ध्यान दीजिए, ट्रू सॉल्यूशन जो थे होमोजेनस सॉल्यूशन मिक्सचर थे, लेकिन कोलोइडल जो सॉल्यूशन है दो आर कॉल्ड हेटरोजेनस मिक्सचर ऑफ टू और मोर देन टू सब्सटेंसेस. फॉर एग्जांपल मिक्सचर ऑफ स्टार्स इन वाटर, स्टार्स जो है वाटर में कभी भी लॉन्ग टाइम तक स्टेबल सोल्यूबल नहीं रहेगा. मिक्सचर ऑफ एग एल्ब्यूमिन इन वाटर, मिल्क, एयर कंटेनिंग डस्ट एंड स्मोक एटसेट्रा, ये सभी चीजें ऐसी हैं जो कोलोइडल सॉल्यूशन बनाती है. अब क्या प्रॉपर्टीज होती है कोलोइडल सॉल्यूशन को कैसे आइडेंटिफाई करें, तो उसकी कुछ प्रॉपर्टीज यहां पर डिस्कस की गई हैं. ध्यान से सुनिए. फर्स्ट वन, द कोलोइडल सॉल्यूशन इज अ हेटरोजेनस मिक्सचर. फर्स्ट थिंग इज क्या कैरेक्टरिस्टिक होगी कोलोइडल सॉल्यूशन की, कि वो एक हेटरोजेनस मिक्सचर होना चाहिए. देन द पार्टिकल्स कैन नॉट बी सीन बाय द नेक्ड आईज, पार्टिकल्स जो है नेक्ड आईज से दिखाई नहीं देने चाहिए, है ना. The solute particles cannot be separated by filtration. Filtration के through solute particles को separate नहीं किया जा सकता. ठीक है, यहाँ पे एक मिनट के लिए मैं ओके हियर. The solute particles do not settle down and the solution is stable. देखिए यहाँ पे ध्यान देने की बात है, ये heterogeneous mixture है लेकिन फिर भी कैसा है, ये stable mixture है. The particles scatter a beam of light passing through it. और जो particles जो है या जो solution है इसमें जो है क्या होते हैं, जो beam of light को क्या कर देते हैं, scatter कर देते हैं. So ये कुछ properties थी किसकी, colloidal solution की बात की हमने. ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम suspension, बहुत important one. A suspension is a heterogeneous mixture. Very important thing. Suspension क्या है, एक heterogeneous mixture है of two or more than two substances. For example, solution ऑफ सैंड इन वाटर. अब यहां ध्यान दीजिए, सैंड और वाटर का जो सोल्यूशन होगा उसमें आप उसे समझ सकते हैं अच्छे से. सोल्यूशन ऑफ चॉक पाउडर इन वाटर, इसमें भी आप अच्छे से समझ सकते हैं. सैंड और चॉक पाउडर दोनों ही वाटर में कंप्लीटली डिजोल्व नहीं होते हैं और वो उसमें क्या करते हैं, बॉटम में उसके बैठ जाते हैं, सेटल डाउन हो जाते हैं. चलिए, वाट आर द प्रॉपर्टीज, लेट अस डिस्कस. सस्पेंशन इज ए हेटरोजीनस मिक्सचर. सस्पेंशन वो हेटरोजेनस मिक्सचर होता है. द पार्टिकल्स कैन बी सीन बाय नेक्ड आईज, और पार्टिकल्स को हम नेक्ड आई से देख सकते हैं. द सॉल्यूट पार्टिकल्स कैन बी सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन, और जो सॉल्यूट पार्टिकल्स हैं उनको फिल्ट्रेशन के थ्रू हम सेपरेट कर सकते हैं. द सॉल्यूट पार्टिकल सेटल डाउन एंड सॉल्यूशन इज अनस्टेबल एंड द पार्टिकल्स स्कैटर ए बीम ऑफ लाइट. ये भी मीन्स टिंडल जो बीम ऑफ लाइट को स्कैटर करते हैं यहाँ पर. इसके बाद बात करते हैं हम सस्पेंशन की. इससे पहले हमने पढ़ा सस्पेंशन को और थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं, इसके कुछ पिक्चर्स के थ्रू हम आपको हम समझने की कोशिश करते हैं. देखिए यहां पर
सोल्यूट पार्टिकल्स कैन बी सेपरेटेड बाई फिल्ट्रेशन. फिल्ट्रेशन से जैसे सैंड और वाटर का जो मिक्सर है उसको हम फिल्ट्रेशन के थ्रू आसानी से सेपरेट कर सकते हैं. सोल्यूट पार्टिकल्स सेटल डाउन एंड सोल्यूशन इज अनस्टेबल. जैसे ये मिक्सर था लेकिन आफ्टर सम टाइम इट गेट्स लाइक दिस. तो जो हैवी पार्टिकल्स हैं वो बॉटम में क्या हो जाते हैं, सेटल डाउन हो जाते हैं. नेक्स्ट थिंग, सोल्यूट पार्टिकल्स स्कैटर लाइट एंड द पाथ ऑफ लाइट इज विजिबल. एंड नेक्स्ट, सोल्यूट पार्टिकल्स स्कैटर लाइट एंड द पाथ ऑफ लाइट इज विजिबल लाइक दिस. ये देखिए लाइट का जो पाथ है यहाँ पर कितना स्कैटर हो रहा है और इजिली हम इसको देख सकते हैं. ठीक है ना, चलिए. नेक्स्ट इट कम्स द टिंडल इफेक्ट, वेरी इंपॉर्टेंट वन. व्हेन ए बीम ऑफ लाइट इज पास्ड थ्रू ए कोलोइडल सॉल्यूशन, द कोलोइड पार्टिकल्स स्कैटर द बीम ऑफ लाइट एंड द पाथ ऑफ द लाइट बिकम्स विजिबल इन द सॉल्यूशन. दिस इफेक्ट इज कॉल्ड टिंडल इफेक्ट. होगा क्या, जब किसी सॉल्यूशन में से अगर लाइट बीम पास करवाया जाए और लाइट को वो जो लाइट सॉल्यूशन पार्टिकल्स हैं वो स्कैटर कर दें, तो जो लाइट बीम का जो वे है, जो पाथ है, वो शाइनिंग करता है ना. यही क्या है, टिंडल इफेक्ट कहलाता है. टिंडल इफेक्ट कैन बी सीन व्हेन लाइट एंटर्स ए रूम थ्रू ए स्मॉल होल ड्यू टू स्कैटरिंग ऑफ लाइट बाय द डस्ट एंड द स्मोक पार्टिकल्स. ये हम घरों में देखते हैं मॉर्निंग टाइम में या इवनिंग टाइम में, किसी खिड़की में से आता हुआ जो लाइट है उसमें जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो इस तरह से शो होते हैं. ठीक है, किसी जंगल में भी इस तरह से हम देख सकते हैं इफेक्ट. और सॉल्यूशन में से किसी में ऐसे लाइट बीम पास करवाया जाए तो वो भी इस तरह से स्कैटर होता है. ठीक है, तो ये टिंडल इफेक्ट शो कर रहे हैं. इसके बाद बात करते हैं कुछ और. हियर आर सम मोर पिक्चर्स शोइंग द टिंडल इफेक्ट. ओके, द सेम वी हैव डिस्कस्ड. Next, it comes saturated solution and unsaturated solution. Saturated solution is a solution which cannot dissolve any more of a solute at a given temperature. Means ऐसा solution जिसमें और ज्यादा solute को जो है नहीं dissolve नहीं किया जा सकता है उस दिए हुए temperature पर. हालांकि temperature अगर increase किया जाए तो उसकी solubility जो है वो बढ़ जाती है. ठीक है, now it comes solubility. Solubility of a substance is the amount of solute present in a saturated solution of the substance. एक saturated solution में कितना amount में solute जो है वो dissolve है, वही उसकी क्या कहलाएगी, solubility है. या हम कह सकते हैं किसी solvent में कितना solute जो है dissolve हो सकता है maximum, वही उसकी क्या कहलाएगी, solubility कहलाएगी. Next is unsaturated solution. Unsaturated solution is a solution which can dissolve some more of a solute at a given temperature. इसमें कुछ और जो है सॉल्यूशन जो सॉल्यूट है वो और डिसॉल्व किया जा सकता है. ऐसा सॉल्यूशन जिसमें कुछ और सॉल्यूट जो है डिसॉल्व किया जा सकता है लेकिन हमने किया नहीं है, बट उसकी कैपेसिटी है कि वो कुछ और सॉल्यूट को डिसॉल्व कर सकता है. नाउ प्रिपरेशन ऑफ ए सैचुरेटेड सॉल्यूशन. सैचुरेटेड सॉल्यूशन कैसे बनाएं, आप इजीली इसे घर पे भी बना सकते हैं. समझिए कैसे. टेक 50 ml ऑफ वाटर इन टू बीकर्स. Add salt in one beaker with continuous stirring till no more salt dissolve in it. क्या करेंगे, दो बीकर लेंगे, एक में क्या करेंगे 50 ml वाटर लेकर के और उसमें सॉल्ट डिजोल्व करना शुरू करते हैं और इसको एक स्पून से स्टीयरिंग करते रहते हैं जब तक कि सॉल्ट डिजोल्व होना बंद नहीं हो जाए. सिमिलरली एड sugar डिजोल्व होना बंद ना हो जाए. सो वी गेट सैचुरेटेड सोल्यूशन ऑफ सॉल्ट एंड sugar. Okay, at the same time you just see, if the mixture are heated, it dissolves some more of the solute. अगर इसी mixture को heat किया जाए, गर्म किया जाए, तो कुछ और solute इसमें dissolve हो सकता है. The solubility of different substances are different. अलग अलग substance की जो solubility है वो different होती है. The solubility of substance varies with temperature. और जो solubility है substance की वो उनके temperature पर भी depend करती है. ठीक है, तो इतना ही हमने आज के इस वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो जो है लंबा हो जाएगा और लंबा वीडियो जो है आपको बोरिंग करेगा. इसलिए अगले वीडियो में हम कुछ और चीजें डिस्कस करेंगे, जैसे हम डिस्कस करेंगे कंसंट्रेशन ऑफ ए सॉल्यूशन, देन वी विल डिस्कस सेपरेटिंग द कंपोनेंट्स ऑफ ए मिक्सचर, देन इवेपोरेशन, देन सेंट्रीफ्यूगेशन, बहुत इंपॉर्टेंट ये टर्म्स हैं, डिकेंटेशन, देन वी कम टू सब्लिमेशन और क्रोमेटोग्राफी, बहुत इंपॉर्टेंट, एंड डिस्टिलेशन. और सम जो रिमेनिंग पार्ट इस दिस लेसन का है वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे. तब तक के लिए आप इस वीडियो को अच्छे से देखें, समझें और डाउट कोई भी है तो आप कमेंट कर सकते हैं. थैंक यू.